Hello friends, this is Sachin Ingade from Vastu Rachana. From today, we are going to start a new subject, which is DRS, Design of Reinforced Cement Concrete Structure. From this particular video, we are going to apply the theoretical knowledge which we have studied in the subject of DRS over this particular building. Okay, that means whatever we have studied in the subject of DRS, we are going to use that knowledge and we are going to apply that knowledge over this building, and we are going to calculate this reinforcement. We are going to calculate the reinforcement for this particular building. Okay. Before starting the video, we should first of all study this plan, because unless and until we will not be knowing about this plan, we will not be able to design the building. Okay. So first of all, let us study this plan. This plan is of single story building. Single story building. We have to design the reinforcement required for this building, considering that this building is a single story building. Okay. Next, they had told you to use the floor to floor height as 3.2 meter. Okay. Next, they had told you to use the plinth height as 0.6 meter. You might be knowing about the plinth, which is normally above the ground level. For what purpose the plinth has been provided? Okay, there are many reasons, but some of the reasons are that during rain, the water should not come into the house. Okay, and at the same time, snakes, another insects, they should not crawl inside your house. For that purpose, our house is kept normally at some height, and that height is said as plinth height. They had given you as 0.6 meter. Then they had told you depth of the foundation is 0.72 meter. What does that indicate? This indicates that you have got the hard strata at a depth of 0.72 meter. Okay. Normally we dig the earth for foundation purpose, and we dig the earth till which time? Till the time when we get the hard strata. At the time when we get the hard strata, we start our construction. Okay. So in this particular example, they have got their hard strata at 0.72 meter. Okay. Next, they had told us to compulsory use the floor finish as 1.75 kN per meter square. They had also told us to compulsory use the live load of 1.5 kN per meter square. They had also told you that your brick wall should not be greater than, should not be less than, it should be exactly, the wall thickness should be exactly 0.23 meter or say 230 mm. Okay. Next, they had also told you to compulsory use M20 grade of concrete, and at the same time you should use Fe 415 grade of steel. So this is the data which has been given to you. You should act accordingly. Okay. Now, let us study the dimensions. These are columns. These are columns. Okay. Next, these are beams. These are beams. Okay. The center to center distance for this beam, the center to center distance is 5000 mm. The center to center distance for this particular beam is 5000 mm. The center to center distance for this beam from here to here is 10 meter, 10,000 mm. Now, stairs, they had given you the stair, the dimension for the stairs they had given you 2500 millimeter. Okay, that means 2.5 meter. Okay, landing for from here to here, it is 780 mm, 780 mm. Then stairs, they are starting from this point and ending at this point. This length is 2250 mm, and this landing, it is 1355 mm. Okay, so this much data has been given to you, and they had told us to design the building. So whenever we are going to design the building, design means what? We are going to calculate the steel required for this particular member. The member might be slab,
It might be beam, it might be column, it might be footing. Okay. So you will have to calculate the AST, that means steel, for the particular member. That AST is to be calculated from what? कहाँ से तुम्हें तो उसको calculate करना पड़ेगा ना? तो we will have to calculate that AST from moment. Moment से हम उस AST को निकाल सकते हैं. अब मोमेंट निकालने के लिए हमें लोड होना, मोमेंट निकालने के लिए हमें लोड होना, तो इसका मतलब हर एक मेंबर में कितना लोड आ रहा है पहले उसे हमें निकालना पड़ेगा, फिर बाद में उस पे से हमें मोमेंट को निकालना पड़ेगा, और फिर बाद में मोमेंट से हमें एएसटी को निकालना पड़ेगा. सो आपको समझ में आ रहा है अभी हम क्या करने वाले हैं? तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, लोड निकालने वाले हैं. अब लोड कैसे निकालेंगे? लोड तो सेल्फ वेट, सबसे पहले डेड लोड या फिर सेल्फ वेट वो निकालने वाले हैं, सबसे पहले हम वो निकालने वाले हैं. फिर बाद में उसके साथ में हम ऐड करने वाले हैं लोअर फिनिश को, उसके साथ में हम ऐड करने वाले हैं लाग लोड को. इसका मतलब हमारा वीडियो चालू हो गया है, इसका मतलब भाई हमारा वीडियो चालू हो गया है. अभी हमें सबसे पहला टास्क है लोड निकालने का, सबसे पहला टास्क है लोड निकालने का. अब लोड किसका निकालेंगे? कॉलम का निकालेंगे, फुटिंग का निकालेंगे, बीम का निकालेंगे या स्लैब का निकालेंगे? तो एक काम करना, कभी भी डिजाइन के टाइम पे, कभी भी डिजाइन के टाइम पे लोड निकालना ऊपर के मेंबर से नीचे के मेंबर की तरफ, ऊपर के मेंबर से स्टार्ट करना और नीचे के मेंबर पे जाना. तो सबसे पहले ऊपर का मेंबर कौन सा रहेगा हमारा? स्लैब. स्लैब के बाद में बीम, बीम के बाद में कॉलम. तो हमेशा डीआरएस में ऐसा ही करना, सबसे पहले हम क्या करेंगे, फिर स्लैब का लोड निकालने वाले हैं. आई होप आपको समझ में आ रहा है कैसा चालू है. तो अभी चलिए तो स्टार्ट करते हैं. पर स्टार्ट करने के पहले हम क्या करते हैं, हमारे जो मेंबर्स है, यहाँ पे आपको कॉलम दिख रहे होंगे, बीम दिख रही होगी, स्लैब भी दिख रहा होगा, बराबर है? प्लान में स्लैब है, बीम है, कॉलम है. तो एक काम करते हैं, सबसे पहले स्टेयरकेस भी दिख रहा है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, नाम देना चालू करते हैं. तो अभी आपको ये नाम दिख रहे होंगे, देखिए C15, C16, ये नाम मैंने दिया. तो ये नाम मैंने क्यों दिया? ताकि हमें आगे जाके जब हम डिजाइन करेंगे तो किस कॉलम के लिए डिजाइन कर रहे हैं. अब ये कॉलम लिया C13, तो क्या इसका रेनफोर्समेंट और इसका रेनफोर्समेंट सेम रहेगा? रह भी सकता है, नहीं भी रह सकता है, पर फिलहाल के लिए ऐसा कंसिडर करते हैं कि वो इसका रेनफोर्समेंट कुछ तो भी अलग है, इसका रेनफोर्समेंट कुछ तो भी अलग है. तो आप अगर बोलेंगे कि भाई कॉलम कौन सा कॉलम, कॉलम नंबर 19 का ये रेनफोर्समेंट है, कॉलम नंबर 13 का ये रेनफोर्समेंट है. इसीलिए हमें नाम देना इंपॉर्टेंट है. ओके, तो अभी आप देख रहे होंगे मैंने कॉलम के लिए, अभी आपको एग्जांपल दिया, मैंने कॉलम के लिए क्या किया, नाम दिया कॉलम्स को. अब नाम कैसे दिया? ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं, आप कौन सा भी नाम दीजिए, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है. ओके, कहाँ से भी नाम देना चालू कीजिए, कौन से भी कॉलम को नाम दीजिए, पर एक बात ध्यान में रखिए कि फिर लास्ट तक वो पैटर्न सेम रहने को, वो कॉलम का नाम वही रहने को, ना चेंज नहीं होने को. मैंने क्या किया, यहाँ से चालू किया कॉलम को नाम देना, कोई ना यहाँ से चालू करेगा कोई फर्क नहीं पड़ता, पर एक बार जो नाम दिया लास्ट तक वो नाम रहने को होना. C1 नाम दिया मैंने इसको. अब जितने और ये लाइन में जितने हॉरिजॉन्टल कॉलम है उनको मैं नाम दे रहा हूँ C2, C3, C4, C5, C6. इसके बाद में कॉलम खत्म हो गए, ये लास्ट का कॉलम था. अब मैं वापस से नीचे के, इसके नीचे के कॉलम पे आता हूँ, इसको नाम देता हूँ, ये C6 था, C7, C8, C9, C10 ऐसा दिया मैंने, C12 तक. अब इसके नीचे कॉलम है, हाँ ये है C13, C14. इसके नीचे कुछ है, यहाँ से वापस से चालू किया मैंने C15, C16. तो ऐसे मेरे टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स कितने आ गए, 20. ऐसे मेरे टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स 20 आ गए. ओके, तो ये हो गया मेरा कॉलम को नाम देना. ओके, अभी इसी जैसा, इसके जैसा ही अभी मैं बीम को नाम देता हूँ. सो लेट स्टार्ट. तो चलिए अब हम बीम को नाम देना चालू करते हैं. कॉलम को नाम देना तो हो गया, अब बीम को नाम देना चालू करते हैं. तो मैंने स्टार्ट किया यहाँ से फिर से B1, B2, B3, B4, B5, ये हॉरिजॉन्टल बीम, B5. फिर बाद में B6, B7, B8, B9, B10. फिर बाद में B11, B12, B13, B14, B15, B16. आप बोलेंगे खत्म हो गए. नहीं नहीं नहीं, खत्म नहीं हुए, ये भी तो बीम है. B17, B18. अब जब मैं कर रहा था तो ये जो है बीम,
मैं इधर से ऊपर गया, इधर से ऊपर गया 17 18, फिर बाद में कोई है भी नहीं है 19 20 21 22 23 24 25 26, और ये एक यहाँ पे बीम है, ये यहाँ पे 27, तो ऐसे टोटल नंबर ऑफ बीम 27 है फॉर दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, और कॉलम 20 है फॉर दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर। ओके, तो अभी हमने नाम दे दिया। अभी किसी किसी को लग रहा होगा कि भाई ये भी तो बीम है, ये भी तो बीम है और ये भी तो बीम है, इसे नाम क्यों नहीं दिया? नहीं, एक्चुअल में वो कैंटिलीवर पोर्शन है और ये स्लैब है, ये जो पोर्शन है वो स्लैब है। ये एक काम करता हूँ, अभी यहाँ पे आपको तो समझ में आएगा, आपको ऐसा लगेगा कि भाई ये बीम है, मैं एक काम करता हूँ डॉटेड लाइन में कन्वर्ट कर देता हूँ उसे, और ये मेरा स्लैब है, ये बीम से स्लैब ऐसा बाहर निकला हुआ है, इसीलिए मैंने इसको नाम नहीं दिया। ओके चल, अभी क्या, अभी स्लैब के ऊपर आना है हमें, तो सबसे पहले स्लैब के स्लैब पे वेट कितना आने वाला है वो हमें कैलकुलेट करना है। तो उसके लिए भी एक काम करते हैं, स्लैब को भी नाम देना पड़ेगा, स्लैब को भी नाम देना पड़ेगा। तो अब स्लैब को नाम कैसे देंगे, स्लैब को नाम दे देंगे वो उसके लिए रहेंगे बहुत सारे टेक्निक्स। पहले हमें कैटेगराइज करना पड़ेगा कि ये जो पर्टिकुलर स्लैब है वन वे स्लैब है या वो टू वे स्लैब है, पहले हमें ये कैटेगराइज करना पड़ेगा। अब एक काम करते हैं, फिलहाल की कंडीशन में हमें वन वे स्लैब टू वे स्लैब ये कैटेगराइज करना पड़ेगा। और दूसरी बात, और कोई स्पेशल केस है क्या? तो और एक स्पेशल केस इसमें क्या है, ये कैंटिलीवर स्लैब है, सीधा सीधा दिख रहा है हमें वो कैंटिलीवर स्लैब है, उसके लिए भी हमें स्किल डिजाइन करना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, उसका सीधा नाम उठा के इतना पूरे स्पैन का सीधा नाम उठा के मैं लिख लेता हूँ S1, S फॉर स्लैब, और ये पहले नंबर का स्लैब, पहले नंबर का स्लैब। ओके, अब नेक्स्ट क्या है, बाकी के स्लैब को भी नाम देना पड़ेगा। अब वो नाम कैसे डिपेंड रहेगा, वो नाम डिपेंड रहेगा वो वन वे है या टू वे है। ओके, अब वन वे स्लैब किसे कहेंगे, टू वे स्लैब किसे कहेंगे? तो हमें आईएस कोड ने बताया है कि अगर आपका LY/LX का रेशियो, अगर आपके स्लैब का LY/LX का रेशियो 2 या 2 से कम है तो उसे बोलेंगे हम टू वे स्लैब, और अगर आपका LY/LX का रेशियो ज्यादा है 2 से तो उसे हम बोलेंगे वन वे स्लैब। आई होप यहां तक आपको समझ में आ गया। अब LY क्या है, LX क्या है वो देखिए। LY है लॉन्गर डायमेंशन, जो स्लैब आप कंसिडर करते हैं उसका लॉन्गर डायमेंशन। LX है शॉर्टर डायमेंशन, जो स्लैब आप कंसिडर कर रहे हैं उसका शॉर्टर डायमेंशन। फॉर एग्जाम्पल अब मैं एक काम करता हूँ, कोई तो भी स्लैब उठाता हूँ, सपोज ये स्लैब उठाया। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई स्लैब तो यहाँ पर नहीं, देखिए ये बीम है, इसके बीच में कोई बीम है क्या? नहीं है। लास्ट की बीम B18 से लास्ट की बीम कौन सी है, B27 तक, इसका मतलब इसके बीच में बीम ही नहीं है। इसका मतलब ये स्पैन, स्लैब का स्पैन यहां से लेके यहां तक है और यहां से लेके यहां तक है, समझ आ रहा है? तो अभी एक काम करते हैं, LY कितना आएगा फिर और LX कितना आएगा फिर वो निकालते हैं। अब यहां से लेके यहां तक है तो इसका मतलब ये लॉन्गर डायमेंशन हो गया, और यहां से लेके यहां तक है तो वो शॉर्टर डायमेंशन हो गया, शॉर्टर डायमेंशन 2500। अभी लॉन्गर डायमेंशन की वैल्यू हमें कैलकुलेट करना है तो वो कितनी है, अरे देखिए यहां से ले यहां तक सेंटर टू सेंटर 4, यहां 4 4 4 4 बराबर, सर थोड़ा सा ज्यादा है, हाँ पकड़ो ना, ये वैसे भी वन वे स्लैब आने वाला है, कैसे क्या वो बोलता ना मैं आपको, सपोज यहां तक ये ऐसा समझ लीजिए फिलहाल के लिए, तो क्या आ जाएगा 4 + 4 + 4 + 4 16, ओके 16000। अब क्या, अब देखिए LY/LX 16000 2500, अब इसका आंसर कितना आता है वो देख लीजिए, कैलकुलेशन करने के बाद में इसका आंसर आता है 6.4, विच इज ऑब्वियसली ग्रेटर देन 2।
और हमने देखा है अगर एल वाई बाई एलेक्स रेशो दो से ज्यादा है, एल वाई बाई एलेक्स का रेशो दो से ज्यादा है तो कौन सा हो गया, वन बाय स्क्वायर। खत्म, आपका एक स्लैब निकल गया, दिस इज वन बाय स्क्वायर। काम करता हूँ, वन बाय स्लैब का सिंबल यहाँ पे लेके रखता हूँ, ये है मेरा वन बाय स्लैब का सिंबल। सर अब आप पूछेंगे टू बाय स्लैब का सिंबल क्या है, बताता हूँ ना, वो भी बताता हूँ। पहले जब हम टू बाय स्लैब देखेंगे तब उसका सिंबल बता दूंगा, फिलहाल वन बाय स्लैब। अभी एक काम करते हैं, ये वाला स्लैब लेते हैं, चलो ये वाला स्लैब लेते हैं। अब इसमें एल वाई बाय एल एक्स रेशियो, एल वाई कितना है देखिए, लॉन्गर डायमेंशन, ये स्लैब के लिए शॉर्टर डायमेंशन, बराबर है। चलो तो कैलकुलेट करते हैं, एल वाई कितना दिया उसने 10,000, एल एक्स कितना दिया उसने 4,000, तो 10,000 डिवाइड बाय 4,000 इसका आंसर आई थिंक 2.5 आएगा, इसका आंसर इट इज ग्रेटर देन 2, दैट मीन्स इट इज ऑल्सो वन बाय स्लैब। चलिए डायमेंशन देके रखता हूँ, चलिए सिंबल देके रखता हूँ, तो ये हो गया मेरा वन वे। वैसे ही ये स्लैब वन वे, ये स्लैब भी वन वे, ये स्लैब भी वन वे, ये स्लैब नहीं नहीं यहाँ पे अभी डायमेंशन चेंज हो गया, यहाँ पे बीम आ गया तो यहाँ पे डायमेंशन चेंज हो गया ये स्लैब के लिए, बराबर है। तो वो कौन सा स्लैब है वो देख लेते हैं अभी। तो if I am going to talk about this particular type of slab, so its longer dimension I think it is 5,000, its shorter dimension it is 4,000, so 5,000 4,000 so the answer comes out to be 1.25, okay, it is less than 2, so whenever ly by lx ratio is less than 2, less than 2, less than or equal to 2, okay, agar iska answer 2 bhi aaya to bhi hum ise fir baad mein kya likhenge, 2 way slab। agar ly by lx ka ratio agar 2 bhi aaya to hum use likhenge 2 way slab, obviously ye 2 se kam hai to ye obviously 2 way slab hai, to aisa ye slab barabar, to 2 way slab ka ye symbol likh lijiye, अब ये और ये एक जैसे ही है, इसे भी मैं फिर टू वे स्लैब बोल सकता हूं। अब आप पूछेंगे कि यहां पे स्लैब नहीं है, यहां पे स्टेयर केस है भाई, यहां पे स्टेयर केस है, ओके, यहां पे स्लैब नहीं है तो हमें ये पोर्शन में स्लैब दिखेगा नहीं, बाकी यहां से लेके यहां तक स्लैब दिखने वाला है, ओके। अब एक काम करते हैं, जितने जैसे कैंटिलीवर स्लैब स्पेशल कैटेगरी थी उसका नाम मैंने S1 दे दिया, अब जितने वन वे स्लैब है, जितने वन वे स्लैब है उसका नाम मैं S2 देता हूं। अब आप सोचेंगे कि भाई इसको भी ये वन वे स्लैब है तो S2 नहीं, नहीं इसको S2 नहीं दूंगा क्योंकि इसके डायमेंशन अलग है, यहां से लेके यहां तक था उसका लॉन्गर स्पैन वो था समथिंग 16,000 mm और यहां से लेके यहां तक का 10,000 mm, इसके डायमेंशन अलग है, इसके डायमेंशन अलग है, तो मैं क्या करूंगा इसको दूसरी कैटेगरी दे दूंगा, इसका नाम दूंगा मैं S3, क्यों, क्योंकि अभी सब के सब स्लैब सेम ही है, इसका नाम मैं दूंगा S4। तो भाई कितने टाइप के स्लैब हो गए आपके पास में, पहले बताइए स्लैब, सब टाइप के स्लैब खत्म हो गए आपके, हाँ अभी क्या, कितने टाइप के स्लैब हो गए आपके पास में, 4 टाइप के स्लैब हो गए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम स्लैब के ऊपर कितना लोड आ रहा है वो कैलकुलेट करेंगे, आज शायद तक ये जो वीडियो है इसका लेंथ ज़्यादा ही हो गया इसलिए आज रुकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम स्लैब का लोड कैसे कैलकुलेट करेंगे उसे देखेंगे, ओके। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, वंस अगेन आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट टू प्लीज़ सब्सक्राइब द वीडियो, प्लीज़ लाइक द चैनल, ओके, थैंक्स।